एक सुंदर जंगल में एक कोयल रहती थी। उसका नाम था कोकिला। कोकिला की आवाज मधुर थी, लेकिन कोकिला अपनी आवाज से खुश नहीं थी। वह सोचती, मेरी आवाज तो बहुत पतली है। उसे लगता, काश मैं मोर की तरह नाच सकती। एक दिन जंगल के राजा शेर ने घोषणा की, इस जंगल में बहुत से प्रतिभाशाली पशु पक्षी हैं। मैं देखना चाहता हूं कौन सबसे खास है। राजा शेर ने एक प्रतियोगिता रखी। सभी पशु पक्षी बहुत खुश हुए। कोकिला को चिंता होने लगी। उसने सोचा, मैं इस प्रतियोगिता में क्या करूंगी? मेरी आवाज तो इतनी साधारण है। कोकिला मन ही मन डरने लगी। प्रतियोगिता का दिन आ गया। सभी पशु पक्षी बहुत उत्साहित थे। सबसे पहले मोर ने अपना सुंदर नृत्य दिखाया। उसके रंग बिरंगे पंख चमक रहे थे। फिर तोते ने मीठी बोली में कहानी सुनाई। उसके बाद बंदर ने अपने करतब दिखाए। सभी पशु पक्षियों ने अपनी अपनी कला का प्रदर्शन किया। कोकिला एक पेड़ पर बैठी हुई थी। वह चुपचाप सबको देख रही थी। उसका दिल धक धक कर रहा था। तभी एक बूढ़ा उल्लू कोकिला के पास आया। उल्लू ने पूछा, कोकिला, तुम प्रतियोगिता में भाग क्यों नहीं ले रही हो? कोकिला ने उदास होकर कहा, दादाजी, मेरी आवाज तो बहुत पतली है, मैं क्या करूं? उल्लू ने प्यार से कहा, कोकिला, हर किसी में कोई ना कोई खासियत होती है। तुम्हारी आवाज में एक अलग ही जादू है। तुम बस खुद पर विश्वास रखो। उल्लू की बात सुनकर कोकिला के मन में हिम्मत आ गई। उसने सोचा, हाँ, दादाजी ठीक कह रहे हैं। मुझे अपनी कला पर भरोसा रखना चाहिए। कोकिला ने गहरी सांस ली और गाने लगी। उसकी आवाज मधुर संगीत की तरह बहने लगी। पूरा जंगल मंत्रमुग्ध हो गया। सभी पशु पक्षी कोकिला की आवाज सुनकर मंत्रमुग्ध हो गए। राजा शेर भी कोकिला की आवाज सुनकर बहुत प्रभावित हुए। उन्होंने कहा, वाह कोकिला, तुम्हारी आवाज तो अद्भुत है। तुमने सबका मन मोह लिया। राजा शेर ने कोकिला को पुरस्कृत किया। कोकिला बहुत खुश हुई। उसे एहसास हुआ कि उसकी आवाज अनमोल है। उस दिन से कोकिला ने अपनी आवाज पर कभी संदेह नहीं किया। उसने सीखा कि हर किसी में कोई ना कोई खासियत होती है। हमें बस अपनी प्रतिभा को पहचानने और उस पर विश्वास करने की जरूरत होती है।